हम्म। क्या है ये? कोई जानवर है कि कोई बर्ड है? ये बिल्ली है क्या? पता नहीं, बिल्ली बर्ड है, बर्ड है। छोटी बिल्ली है वो। वो जुहा के रास्ता देखो। इधर से जाना पड़ेगा। हाँ ना, वहाँ से तो नहीं। इसीलिए तो। अच्छा नहीं, वो रास्ता है ऊपर वाला, वो तो पानी का रास्ता है, लेफ्ट वाला जो है। सही है। अगर उधर से जाना पड़ता। भाई आना नहीं रास्ता है, वापस आना पड़ता। ये देखो, ये पानी आता है यहाँ से। मम्मा अभी तक वापस आ चुकी थी। क्या ऑफिस है लाल साइज का? यहाँ पे तो लाल साइज नहीं होंगे, जाहिर है। वो जंगली होते हैं। अच्छा अच्छा अच्छा। अच्छा कोई बात नहीं। ला बॉटल दे दो जो। क्या था? थोड़े से बहुत सारा। यार पार्सल हुआ है, हाँ हो हो चुका है। जाएगा अभी। देख के मोहम्मद। चलो चलो चलो, जोर रुको नहीं। जुनेद और मोहम्मद अब राइट को रहना, राइट की तरफ रहना, इधर नहीं। राइट राइट, लेफ्ट नहीं। अच्छी है वहाँ पे भी, सही रास्ता है वो भी। वो आगे देखो, ओ अब पहाड़ एक्चुअल में शुरू हो गया है। मम्मा यहाँ से स्नैप पे वापसी आ रही थी। मुस्तफ़ा जुनेद का हाथ पकड़ के रखना। ये वापस भी आ गए। पता चला मोहम्मद? थोड़ा ब्रेक ले लो, लेना है तो यहाँ पे। मेरे यहाँ पे सही है, वहाँ पे जाके देख सकते हैं। मोहम्मद साइड पे नहीं, चलो। मैंने हरिओम कर रहा था उसको, इसमें वो था सांप रीच। है। जुनेद देख के उतरना। पानी ऐसे ही ले आए, इतनी भारी बोतल।
हाँ तू तो वैसे ही। रास्ता देखो पहले कितना खतरनाक है, स्लिपरी फुल देखो। एक भी पत्थर मुझे वैसे लगा तो हो। थोड़ा ब्रेक ले लो अब जुनेद। टायर रख लो। देख के दोनों ही ना गिर जाना। मुस्तफ़ा उतार दो, आप भी डिसबैलेंस ना हो जाओ इसकी वजह से। यहाँ रुको जरा सब लोग, मैं पिक्चर्स ले लूँ यहाँ पे, जरा रुकना।